OTT सीजन 2 के विजेता एल्विस यादव के अपकमिंग म्यूजिक वीडियो को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आई है। कौन सी ये अपडेट है जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों अगर आप भी कर रहे हो एल्विस यादव के अपकमिंग सॉन्ग का बेसब्री से इंतजार, तो आप लोगों के लिए ये एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज है मेकर्स की ओर से। आपको बता दूं कि इस सॉन्ग का हमें टीजर वीडियो देखने को मिलने वाला है जो कि कल के दिन रिलीज होगा। वेल बात कर लेते हैं इस अपकमिंग सॉन्ग की डिटेल के बारे में। तो आपको बता दूं इस आने वाले सॉन्ग का नाम है हम तो दीवाने। जी हाँ, ये सॉन्ग का टाइटल है और ये सॉन्ग आ रहा है उर्वशी रौतेला के साथ एल्विस यादव का। आपको बता दूं कि एल्विस यादव और उर्वशी रौतेला का शूटिंग के दौरान काफी सारा क्लिप भी वायरल हुआ था, जो कि फैंस ने इस क्लिप को काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल भी किया था। वैसे आपको बता दूं कि इस सॉन्ग की शूटिंग उन्होंने राजस्थान में की है और ये सॉन्ग एक रोमांटिक सॉन्ग होने वाला है एल्विस और उर्वशी रौतेला का। बात करें सिंगर की, तो इस सॉन्ग को अपना बेहतरीन आवाज दिया है यसर देसाई ने। यसर देसाई एक बहुत ही अच्छे सिंगर है, वही इस सॉन्ग को गाने वाले हैं। वेल बात करते हैं रिलीजिंग की, आखिर कहां पर देखने को मिलेगा। तो आप सभी को बता दूं कि इस सॉन्ग को रिलीज किया जाएगा प्ले डीएमएफ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। इस चैनल की लिंक आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप सब्सक्राइब नहीं कर पाते हो तो इजीली वहां से जाके कर सकते हो। मेकर्स ने आज इससे रिलेटेड एक और पोस्टर शेयर किया है। पहला पोस्टर तो आपने ये वाला देखा ही था एंड इसके बाद आज एक और पोस्टर शेयर हुआ, यहाँ पर आप देख लो। ये पोस्टर शेयर करते हुए उन्होंने ये कन्फर्म किया कि इसका टीजर वीडियो कल हमें सुबह 11 बजे प्ले डीएमएफ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर ही देखने को मिलेगा। तो एल्विस यादव के अपकमिंग सॉन्ग से रिलेटेड इस वीडियो में इतना ही अपडेट। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वैसे आप कमेंट करके जरूर बताना कि आप एल्विस के सॉन्ग के लिए कितना इंतजार कर रहे हो। वैसे एल्विस का 2 सॉन्ग आने वाला है, अभी ये फर्स्ट सॉन्ग का अनाउंसमेंट है। जैसे ही सेकेंड सॉन्ग की अनाउंसमेंट होती है उसकी भी अपडेट आपको यहाँ पर दे दूंगा। तो चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर लेना, काफी सारी नई अपडेट आपको यहाँ पर रेगुलर मैं देते रहता हूँ।